1,000 industrial training institutes will be upgraded in hub and spoke arrangements with outcome orientation. Course content and design will be aligned to the skill needs of industry, and new courses will be introduced for emerging needs. Skilling loans. The model skill loan scheme will be revised to facilitate loans up to 7.5 lakh rupees with a guarantee from a government-promoted fund. This measure is expected to help 25,000 students every year. Education loans. For helping our youth who have not been eligible for any benefit under government schemes and policies, I am happy to announce a financial support for loans up to 10 lakh rupees for higher education in domestic institutions. E-vouchers for this purpose. E-vouchers for this purpose will be given directly to 1 lakh students every year for annual interest subvention of 3% of the loan amount. Priority 3, inclusive human resource development and social justice, saturation approach. Our government is committed to all-round, all-pervasive and all-inclusive development of people, particularly farmers, youth, women and the poor. For achieving social justice comprehensively, the saturation approach of covering all eligible people through various programs, including those for education and health, will be adopted to empower them by improving their capabilities. Implementation of schemes meant for supporting economic activities by craftsmen, artisans, self-help groups, scheduled caste, scheduled tribe, and women entrepreneurs and street vendors such as the PM Vishwakarma, PM Swanidhi, National Livelihood Missions, and Stand Up India will be stepped up. Purvodaya. The states in the eastern part of the country are rich in endowments and have strong cultural traditions. We will formulate a plan, Purvodaya, for the all-round development of the eastern region of the country, covering Bihar, Jharkhand, West Bengal, Odisha, and Andhra Pradesh. This will cover human resource development, infrastructure and generation of economic opportunities to make the region an engine to attain Vikasit Bharat. On the Amritsar-Kolkata industrial corridor, we will support development of an industrial node at Gaya. This corridor will catalyze इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑफ वो जो है औद्योगिक क्षेत्र के विकास को करेगा, उसको कार्यान्वित करेगा और ये बहुत अच्छा मॉडल होगा हमारे जो है सांस्कृतिक महत्व के स्थलों को विकसित करने के लिए और ये हमारे आधुनिक अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही सुगम होगा और इसके साथ जो है विकास भी और विरासत भी, ये जो है स्लोगन दिया गया है और इसके साथ हम जो है हमारे रास्तों के कनेक्टिविटी की जो परियोजना है उसका समर्थन करेंगे। पटना पूर्णिया एक्सप्रेसवे, दो बक्सर बादलवे एक्सप्रेसवे, तीन बोध गया राजगीर वैशाली और दरभंगा और उसके बाद जो अतिरिक्त दो लेन का जो ब्रिज होगा गंगा और बक्सर में और 26,000 करोड़ रुपए की लागत इसमें आएगी। पावर
और ये जो परियोजनाएं हैं जिसमें 2400 मेगावाट की पावर संयंत्र है उसमें लागत आएगी 21,000 करोड़ का, और नया जो विमानपत्तन है हमारे मेडिकल कॉलेज है विसार में उनका निर्माण किया जाएगा, और अतिरिक्त आवंटन दिया जाएगा जिससे हमारी जो निवेश है, पूंजी निवेश है जो बिहार सरकार ने किया है उनके बाह्य सहायता के लिए बहुराष्ट्रीय विकास के लिए उसका समर्थन हम जरूर करेंगे। आंध्र प्रदेश की अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश पुनर्संगठन के बारे में हमारे सरकार ने ठोस प्रयास किया है जिससे कि ये जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है उसका पूरा समर्थन हम कर सकें, और हम मान्यता दे रहे हैं जो इसके लिए इसकी पूंजी के लिए चिन्हित किया गया है, और साथ में जो लागत की जरूरत है उसमें हम विशेष जो है सहायता समर्थन देंगे अलग अलग मल्टी डायमेंशनल एजेंसी के तहत, बहुआयामी एजेंसी के तहत, और इसमें अतिरिक्त राशि दी जाएगी भविष्य के लिए। हमारी जो सरकार है वो पूरी तरह से वचनबद्ध है और हम वित्त पोषित करेंगे जो और इसके साथ जो है हमें ये देखना होगा कि आंध्र प्रदेश और के जो जो किसान हैं उनका हम समर्थन करेंगे जिससे कि हमारी खाद्य सुरक्षा और मजबूत हो सके, और इसके साथ जो है इस अधिनियम के अंतर्गत आंध्र प्रदेश पुनर्संगठन जो अधिनियम है इसमें धनराशि दी जाएगी आवश्यक बुनियादी ढांचा के लिए, रेलवे के लिए, पानी के लिए, बिजली के लिए, सड़कों के लिए, और वो विशाखापट्टनम चेन्नई जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, हैदराबाद बैंगलोर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के लिए, और इसके साथ अतिरिक्त आवंटन दिया जाएगा इस वर्ष जिसमें जो है पूंजीगत निवेश किया जाएगा हमारे आर्थिक विकास के लिए, और जो पिछड़े क्षेत्र हैं रायलसीमा के लिए का प्रकाशन किया, और जो हमारी उत्तरी इस क्षेत्र के लिए भी आवंटन किया जाएगा। पीएम आवास योजना की अगर हम बात करें तो इसमें इसमें अतिरिक्त घर बनाए जाएंगे पीएम आवास योजना के तहत हमारी शहरी क्षेत्रों के लिए जो हमारे देश में है, इनकी घोषणा की गई है जिसके लिए आवश्यक आवंटन किया जा रहा है, और महिला नेतृत्व विकास की अगर हम बात कर रहे महिलाओं के विकास के लिए बजट में जो आवंटित की गई है वो 3,00,000 करोड़ से ज्यादा है जो उन योजनाओं के लिए जो महिलाओं को लाभान्वित करेंगी, और साथ में ये जो है हमारी सरकार ने ये कहा है वचनबद्ध है कि जो महिलाओं का जो भूमिका है वो विकास में बहुत ज्यादा होगा। प्रधानमंत्री उन्नत कार्यक्रम में हमारे जो जनजातीय लोग हैं उनका उनके लिए जनजातीय उन्नत कार्यक्रम तैयार होगा जिसमें हम सैटुरेशन कवरेज करेंगे जनजातीय लोगों के लिए, हमारे महत्वाकांक्षी गांव के लिए, इन स्थानों के लिए, और इसमें जो है 63,000 जगहों को इसमें कवर किया जाएगा, लिया जाएगा। बैंक की शाखा जो है पूर्वोत्तर में खोला जाएगा, 100 ब्रांच पोस्ट पेमेंट बैंक की स्थापना की जाएंगी वह पूर्वोत्तर के क्षेत्र में, और उनको बैंकिंग की सेवाएं प्रदान की जाएंगी।